भांडेर में 36 घंटे की बारिश से मचा हाहाकार। सरकारी दफ्तरों में भरा पानी, कार्यालय बने तालाब, सड़कों पर गिरे पेड़। भांडेर नगर में पिछले 36 घंटे से लगातार हो रही बारिश ने जनजीवन को बुरी तरह प्रभावित कर दिया है। नगर के कई सरकारी कार्यालय और सार्वजनिक परिसर जलभराव की चपेट में हैं। जनपद पंचायत कार्यालय, मार्केटिंग सोसाइटी, महिला एवं बाल विकास, सिंचाई विभाग, पुराने अस्पताल सहित कई शासकीय कार्यालयों में के परिसर पानी से लबालब भर गए हैं। कई जगह हालात ऐसे रहे, कार्यालय परिसर तालाब जैसे नजर आए। वहीं नगर में कई स्थानों पर पेड़ टूटकर सड़कों पर गिर गए हैं, जिससे आवागमन ही प्रभावित हुआ है। जरूरी काम से कार्यालय पहुंचे लोगों और कर्मचारियों को परेशानी का सामना करना पड़ा। गुरुवार दोपहर 3 बजे स्थानीय लोगों ने प्रशासन से जल निकासी की समुचित व्यवस्था कराने और भविष्य में जलवायु की समस्या को से निजात दिलाने के लिए स्थायी समाधान की मांग की है।